दुनिया में सबसे ज्यादा गूंजने वाली आवाज आजान की है। फजर की आजान सबसे पहले इंडोनेशिया से शुरू होती है, फिर मलेशिया, श्रीलंका, भारत, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, सऊदी अरब, मस्कट, कुवैत, दुबई, यमन, ईरान, इराक, इस्तांबुल, लीबिया और अमेरिका तक लगातार 9 घंटे फजर की आजान होती हुई वापस इंडोनेशिया में पहुंच जाती है, जहां जोहर की अजान का वक्त हो जाता है। इसी तरह 5 वक्त की अजान से दुनिया में एक भी सेकंड ऐसा नहीं गुजरता जब अजान की आवाज नहीं आती हो। आप सभी भाइयों से गुजारिश है, अल्लाह की इस कुदरत को सभी मुसलमान भाइयों तक पहुंचाए और कमेंट में अल्लाह हू अकबर लिखे।